Delhi. Siddharth will be joining us from Delhi. We'll also go across to Mumbai, where Shishir will join us right now. Siddharth is there, all smiling. Siddharth, I'm sure you've had a very busy day since rail budget, busy days ahead. But today, finally, I'm sure you must have talked to people out there in Delhi. Are they waiting for 11 a.m., Mr. Chidambaram presenting budget? What are people expecting today? Or is it for them, it's an interim budget, hamara use koi zyada lena dena nahi? Well, of course, that thought process is there that it's an interim budget. But of course, expectations are there, especially from industry side, that about tax realization and some tinkering with the tax here and there, especially the super rich tax. Remember, Finance Minister P. Chidambaram introduced the super rich tax in the last budget, wherein a person with income more than 1 crore rupees had to pay 10% surcharge. Now, coming to the latest developments from the Parliament House and the North Block, Finance Minister P. Chidambaram has just left the Finance Ministry and gone to the Rashtrapati Bhavan. And from Rashtrapati Bhavan, he will come back to the Parliament House, where he'll present the budget, the interim budget 2014 at 11 a.m. And of course, let me just give a brief background. Sure. What can we expect? Of course, the major policy action, the last policy action by the UPA government, the budget will be presented at 11 p.m. But this comes at a background of lots of uproar in the Parliament House over the Telangana issue. Remember, on the railway budget day, we saw that Railway Minister himself was not able to complete his speech. The speech lasted only for 15 minutes. And also on Thursday, which is now considered a black day for the democracy, when paper spray was spread in the Parliament House. But today, we can expect the Parliament to function smoothly and the Finance Minister present his interim budget. Talking about the expectations, as you asked, expectations generally is about the tax rationalization, any tinkering here and there. And of course, the Finance Minister himself said that in 2004, when Jaswant Singh presented his speech, it was 11 page long. In 2009, when Mr. Mukherjee presented, it was 18 page long. So he, you can expect his speech now between 12 and 18 page long. पर 12 से 18 पेज का जैसे आप सिद्धांत आप कह रहे हैं उसके बीच में कहीं हो सकता है, लेकिन बड़ी बात वही है कि आप संसद भवन के बाहर खड़े हैं. तेलंगाना का मुद्दा अब भी गर्माया हुआ है, क्या हम उतना उनको भाषण पेश करने पूरा भाषण पढ़ पाएंगे नहीं पढ़ पाएंगे, ये बड़ा सवाल है. आपको लगता है आज भी संसद में अपना भाषण पढ़ पाएंगे, आपको उम्मीद है क्या? उम्मीद तो यही है कि आज वो प्रेजेंट कर पाएंगे अपना इंटरिम बजट पार्लियामेंट हाउस में. और याद रखिए, आज क्या पार्लियामेंट की सिक्योरिटी कमेटी मीट भी होनी है. वो ये इसमें मिलेगी कि क्या एमपीज अगर पार्लियामेंट में घुसेंगे, क्या उनकी फ्रिस्किंग होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जो थर्सडे को इशू हुआ था उसके बाद ये ऐलान किया गया था कि आज वो कमेटी मिलेगी. तो ये देखना है कि वो कमेटी क्या अपनी राय देती है. और दूसरा ये है कि एक्सपेक्टेशंस तो यही है कि पार्लियामेंट आज फंक्शन होगा, पर अब 11 बजे के बाद पता लगेगा कि पार्लियामेंट फंक्शन होता है क्या, फाइनेंस मिनिस्टर को जो इश्यूज रेज हो रहे हैं वो प्रेजेंट करने देते हैं स्पीच या नहीं करने देते हैं. सिद्धांत, हम इस वक्त विजुअल देख रहे हैं संसद भवन से, जहां पर कि बजट की जो प्रतियां हैं वो पहुंच चुकी हैं और बंद बोरियों में है, बिल्कुल गुप्त रूप से जो है सुरक्षित है. अभी ये बोरियां खुलेंगी, लेकिन उससे पहले मैं आपसे जानना चाहूंगा कि हम लगातार जो बात कर रहे हैं, हम आम आदमी की तरफ से बात कर रहे हैं कि दरअसल कॉमन मैन जो है उनके लिए बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं करनी चाहिए, लेकिन फिर भी क्या आपको लगता है लोगों की उम्मीदें क्या है वित्त मंत्री से? क्योंकि वित्त मंत्री ने पिछली बार जैसा आपने अभी जिक्र किया, सुपर रिच टैक्स एक तरह से लगाया था, तो लोगों को लगा कि चलिए हमारे साथ मुश्किल है लेकिन सुपर रिच से कुछ टैक्स लिया जा रहा है. लोगों को इसी में बहुत सारी एक राहत सी मिलती लगी थी, कुछ और राहत के ऐलान था. क्या उनके लिए कोई राहत हो सकती है? जैसा रेल मंत्री ने कई ट्रेनों का ऐलान कर दिया और कहा कि भाई ये ट्रेनें हैं आपके लिए, नई ट्रेनें चलेंगी, तो उस तरह की किसी राहत का ऐलान कहीं से कहीं आम आदमी के लिए आ सकता है इस बजट में? हाँ,
हम डायरेक्टली तो नहीं दे सकते क्योंकि दिस इज एन इंटरिम बजट, पर हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इनडायरेक्टली सर्विस और एक्साइज टैक्स में थोड़ा टिंकरिंग हो सकती है. उसकी वजह से इनडायरेक्टली आम आदमी को ज़रूर थोड़ा फ़ायदा हो सकता है. और दूसरा आप ये भी जानिए कि ये लास्ट पॉलिसी एक्शन है यूपीए का और एक ये इलेक्शन ईयर है, तो हम थोड़ा एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि थोड़े सॉफ्ट अनाउंस हो सकते हैं. पर इसमें ये मसला है कि हमारा जो फिस्कल डेफिसिट है वो हमें पता है कितना हेडेक दे चुका है पॉलिसी मेकर्स को. फाइनेंस मिनिस्टर ने बार बार कहा है कि हम रेड लाइन क्रॉस नहीं करेंगे 4.8% ऑफ GDP की. तो एक तरफ से फिस्कल प्रूडेंस भी रखनी है, थोड़ी ऑस्टेरिटी भी रखनी है और थोड़ा आम इंसान को भी फायदा देना है. जनरली इंटरिम बजट और वो भी जब इलेक्शन ईयर में होते हैं तो उसमें ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि बहुत सारे सॉफ्ट होंगे. और 2009 में देखा था, 2004 में हमने देखा था. तो इस टाइम इतना लीवे नहीं है फाइनेंस मिनिस्टर के पास कि वो आम इंसान को इतने सारे सॉफ्ट अनाउंस कर सके. बेसिकली बिकॉज फिस्कल प्रूडेंस, फिस्कल डेफिसिट और कैट जो नंबर्स है वो काफ़ी हेडेक दे चुके हैं पिछले 2 साल में. उसकी वजह से बल्कि हमारे रेटिंग एजेंसी S&P और मूडीज ने ये तक कहा था कि डाउनग्रेड कर देंगे इंडिया को, जिसकी वजह से हम इंडिया को लोन लेने में थोड़ा मुश्किल हो सकती. तो उसकी वजह से हमने देखा था फाइनेंस मिनिस्टर पिछले 2 साल में काफ़ी रिफॉर्म मेजर अनाउंस करें, पर इतना लीवे हम नहीं देख सकते कि वो इतने सॉफ्ट अनाउंस करें. ओके Siddhant, you stay there. We'll get back to you in a while. Meanwhile, let's just go across to Mumbai. Our correspondent Shishir.